डैम का मछली आया था आज बिकने के लिए। काटी डैम में जो मारता है मछली लोग, मल्लाह लोग, आज इसको लिए हम 3 kg मछली। और मछली मार करके लाया था जो मल्लाह लोग, वो बोला ताज़ा मछली है, तो हमने ले लिया 3 kg ताज़ा मछली। इसको पहले अच्छा से धोया, धोने के बाद इसमें मिर्च मसाला को भुना, भुनने के बाद इसको मिक्सी में पीस दिया ताकि इसका जो स्वाद आए बढ़िया आए। मिक्सी को पीसने के बाद इसको अच्छी तरह से ग्राइंड करने के बाद थोड़ा सा रख दिया, देखिए इस प्लेट में, ताकि इसका जो ग्रेवी बनाएंगे उसमें डालेंगे। फिर मछली को पूरा अच्छा तरह से इसमें तेल मसाला डाल करके इसको मिलाने लगे। मिला करके पूरा अच्छी तरह से रख दिए 1 घंटा के लिए, ताकि उसके बाद नमक इसमें बच गया था तो फिर नमक डालें, क्योंकि इसमें 1 घंटा छोड़ने पर इसका सारा मसाला जो होता है मछली में लग जाता है, तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। आप भी बना करके देखिएगा और बनाते बनाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसको तेल में देख दिए, तेल में देने के बाद फ्राई करने के बाद मैंने खा करके देखा बहुत अच्छा बना। आप भी बनाइए और सब्सक्राइब करके जाइएगा चैनल और खाइए घर में।